नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। आज हम बात करने वाले हैं साधारण खांसी, नॉर्मल कफ। खांसी क्यों उठती है, इसे समझने के लिए यह आवश्यक है कि मुख से फेफड़े तक जो श्वास प्रणालिका है उसके भिन्न भिन्न स्थानों की शोध से खांसी होती है। मुख में तालू का हिस्सा गलाकोश फ्रेंसिक कहलाता है। गलाकोश के बाद श्वास प्रणाली का आरंभ होती है जो फेफड़ों में जाकर समाप्त हो जाती है। यह श्वास प्रणालिका का ऊपरी हिस्सा स्वर तंत्र कहलाता है जो गले की टेटियों के रूप में बाहर दिखता है। स्वर तंत्र के बाद श्वास प्रणालिका का जो हिस्सा आता है वह श्वास नली कहलाता है। यह श्वास नली आगे चलकर दो भागों में विभाजित हो जाती है, जिन दोनों को वायु नालियाँ कहते हैं। इनमें से एक वायु नली दाएं फेफड़े में चली जाती है और दूसरी बाएं फेफड़ों में जाकर ये दोनों वायु नलियाँ छोटी छोटी नलियों में बंटकर फेफड़ों में फैल जाती है और सांस लेने से भरती है, सांस को फेंकती है और फिर सांस को भरती है। खांसी श्वास प्रणालिका के किस भाग से उठ रही है यह जानना बहुत आवश्यक है। आमतौर पर खांसी के दूसरे रोगों का लक्षण भर माना जाता है। सर्दी, न्यूमोनिया, दमा तथा क्षय आदि रोगों में खांसी का उठना स्वाभाविक है।